गाइस आखिर क्यों ये लड़की अपनी ही जीभ को पेड़ से चिपका रही है, वीडियो को लास्ट में जान जाओगे। इसके बाद यार ये लड़की जोर जोर से चिल्लाने लगती है कि मेरी दीदी की पेड़ जीभ चिपक गई है, तुम कोई बचा लो उसे। ये लड़का घबराती हुए वहाँ पर आ जाता है और लड़की की जीभ को निकालने लगता है। इतने में यार ये चालाक लड़की उस लड़के की जेब से उसके पैसों को निकाल लेती है। इसके बाद यार ये लड़की भी अपनी दीदी को इशारा कर देती है तो उसकी जीभ को निकाल लेती है। फिर यार ये दोनों लड़कियां बेचारे लड़के को उल्लू बनाकर वहाँ से भाग जाती है। उसके बाद यार ये लड़कियों का मन नहीं भरता तो यार ये लड़कियां फिर से ये सब एक्टिंग करने लगती है। तभी यार ये लड़का वहाँ पर आ जाता है तो यार ये लड़की फिर से दोबारा से उस लड़के के पैसे चुराने लगती है। इतने में यार लड़के को गुस्सा आ जाता है और लड़की के हाथों पकड़कर उसे सामने ले आता है। में यार ये आदमी कोई और नहीं बल्कि एक पुलिस वाला था और जिसके साथ पहले चोरी की थी वो इस पुलिस वाले का भाई था। ये पुलिस वाला दरिंदी चोरियों को जेल में बंद कर देता है क्योंकि यार